क्या आपको भी कुछ इस तरह के साउंड इफेक्ट लगाने हैं, वो भी फ्री में? तो सिंपली दोस्तों आपको अपना वीएन ऐप ओपन करना है और आपको एक नया प्रोजेक्ट बनाना है। वहाँ पे अपनी फोटो या वीडियो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद सिंपली आपको म्यूजिक पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको इफेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिख जाएंगे। आपको जिस टाइप के भी चाहिए आप उस टाइप के यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फनी चाहिए फनी भी मिल जाएगा, वुश वाले साउंड इफेक्ट चाहिए वो भी मिल जाएगा। जैसे कि मुझे फनी चाहिए तो मैं फनी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरे को जो भी अच्छा लगता है मैं उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यूज पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको और लगाने हैं, सिंपली फिर म्यूजिक पे क्लिक करिए और आपको वुश वाले साउंड इफेक्ट लगाने हैं, जो भी लगाने हैं आप यहाँ से लगा सकते हैं। एंड सब्सक्राइब फॉर मोर टिप्स एंड ट्रिक्स।